क्या आपने नोटिस किया है, जैसे ही कोई जमाएं लेता है, आपको भी जमाएं आने लगती हैं। इसका रीजन थकान नहीं, बल्कि आपका दिमाग है। जब हम किसी को जमाएं लेते देखते हैं, तो हमारे ब्रेन के मिरर न्यूरॉन्स एक्टिवेट हो जाते हैं। ये न्यूरॉन्स हमें सामने वाले की फीलिंग कॉपी करने पर मजबूर करते हैं। इसीलिए जमाएं इन्फेक्शन होता है, बिल्कुल वायरस की तरह। रिसर्च के हिसाब से जिन लोगों में फीलिंग्स या अंडरस्टैंडिंग ज्यादा होती है, उन्हें जमाएं ज्यादा जल्दी लगती है। वीडियो देखते देखते